भी एक्साइटेड है। हर महादेव दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज एक सपना पूरा होने जा रहा है, मेरा ड्रीम कम ट्रू। तो देख लो गाइस कैसा लाइन अप है मेरे घर के पास। तो यहाँ पर मेरा हल्कू जेरेक्स ट्रेनर, मम्मी पानी दे रही है चक्का में, और यहाँ पे भाई का हाल है। तो चलो गाइस, आज का राइड थोड़ा अलग होने वाला है, बूम बम। तो देख ही सकते हो गाइस, धोया हूँ ना, कल वॉश किया हूँ। चलो दिखाता हूँ आलमपुर पेट्रोल पंप पे जाके, फिर डानकुनी टाउन प्लाजा जाऊँगा। चलो गाइस दिखाता हूँ। तो गाइस कोल स्टार्ट देते हैं। फर्स्ट कोल स्टार्ट अर्ली मॉर्निंग। हर हर महादेव। गुड मॉर्निंग नेबर्स। ये एक्शन चेक कर लो गाइस। तो गाइस इसके बाद दिखाता हूँ क्या क्या निकल ले जाए। तो कोल स्टार्ट तो हो गया बाइक का, अभी निकला जाए। फंस जा थोड़ा। तो मेरे सामने स्ट्रेंजर है हाले लेके, एंड मैं हल्कू लेके, मेरा जेरेक्स ट्रेनर। फर्स्ट राइड है मेरा। तो चलो गाइस वहाँ, तो गाइस यहाँ पे फ्यूल अप कर लेते हैं बाइक को। इसको एक्सपेंसिव खाना खाना है, नॉर्मल खाना नहीं खाती मेरा बाइक। अभी R15 खाती थी, इसको बहुत नखरे तो उठाना पड़ेगा ना गाइस, लड़की से अच्छा है ना इसलिए। तो गाइस देख ही सकते हो हम लोग अभी हम रोड में उठ गए हैं, हाईवे में। पीछे है श्रेंजन। तो यहाँ पे 3 लोग निकल गए हैं। चलो निकलते हैं, ओमगोटी चेक पोस्ट जाते हैं। वहाँ पे भी एक खड़े हैं भाई। तो मेरा फर्स्ट राइड है ये, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, इसके लिए एक्साइटेड था। सोमवार को गाड़ी लिया था, तो अभी बहुत एक्साइटेड था मैं इसके लिए। तो कैसा फुटेज आ रहा है और कैसा साउंड आ रहा है मेरे को बताना। बहुत ही सेक्सी लग रहा है ये मशीन, क्या चीज है भाई। तो चलो गाइस, ओमगोटी चेक पोस्ट आ गया है। इसके बाद दिखाता हूँ डानकुनी टोल प्लाजा जाके, और दिखाता हूँ कौन कौन वेट कर रहे हैं हम लोग का।
गया मेरे को पता ही नहीं चला। क्या मशीन है भाई, ब्रूटल मशीन, ब्रूटल मशीन। मेरे लिए ये ब्रूटल मशीन है, क्योंकि मैं R15 से सीधा 1 लीटर क्लास 1000 सीसी बाइक में आया हूँ। तो मेरे लिए एक बहुत पावरफुल मशीन है ये। मेरे को हैंडल भी करना पड़ रहा है कंट्रोल पे बहुत। तो यहाँ पे भाई है, यहाँ पे सृंजन और एक NS भाई। तो गोंड पीछे रह गए, वो ज़्यादा स्पीड नहीं भगाते इसलिए। तो चलो गाइस, डालकुनी टोल में मीटअप करा जाए। कौन कौन ब्लॉग देख रहा है, कहाँ से देख रहा है, मेरे को कमेंट कीजिए। और चलो बम बम राइड होगा आज। तो डानकुनी टोल प्लाजा आ गया हूँ भाई लोग। क्या क्या बाइक से मैं दिखाता हूँ आज संडे को। तो ऐसा कुछ बाइक है यहाँ पे। तो भाई लोग यहाँ पे लाइन अप हमारा। बाय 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 बाय। नाइट पड़े बाद में। तो भाई यहाँ पे ऐसा कुछ सीन है। तो भाई चलो गाइस निकलते हैं। शिक्षक होता है बिल्लो रानी। बिल्लो रानी कोথায়? बिल्लो रानी, बिल्लो रानी, बिल्लो रानी। चलो बेरिए जाए। तारा चलो। तो गाइस ऐसा कुछ सीन था। ऐसा कुछ सीन था यहाँ पे, देख ही सकते हो। बच्चे लोग पूरा घेर लिए थे हम लोग को। भाई फर्स्ट टाइम 254 का समथिंग उठा था मेरा बाइक पे 3rd गियर में। भाई क्या चीज है भाई, क्या चीज है भाई। मैं बोल के कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ, ऐसा मशीन में खरीदा हूँ। चलो दिखाते। सृंजन हमारा आ गए।
तो चलो गाइस, इसके बाद तो यूवी के ग्रुप निकल जाए हमारे पीछे से। चलो इसके बाद दिखाता हूँ क्या कुछ सीन है। गाइस यहाँ पे रुको श्रीरंजन के लिए, और भाई लोग आ रहे हैं अभी। थैंक यू भाई, थैंक यू भाई, थैंक यू भाई, थैंक यू भाई। चलो गाइस टाटा। तो गाइस मैं तो आ चुका हूँ। अभी श्रीरंजन और गोविंद भाई पीछे है, मैं उन लोग के आगे हूँ। हाँ NH2 का रास्ता धंस गया है, देख लो गाइस। काम चल रहा है कि रास्ता धंस गया। ऐसा कुछ काम चल रहा है गाइस, इसलिए हाईवे में जैम है और बंद है। गाड़ी भी हीट हो गया था, मैं भी हीट हो गया था, इसलिए थोड़ा खींच लिया। भाई ऐसा कुछ सीन है आज। बहुत मजा आ रहा है, मजा।
भाई गाइस इसके बाद दिखाता हम तो आधा दिन आ गए, आधा दिन आ गए भाई, देखते देखते आधा दिन आ गए। तो क्या चीज़ है भाई, कितना स्पीड से आया मैं, पहली बार सुपर बाइक एंट्री आधा दिन में। तो गाइस देख लो गाइस, ऐसा कुछ सीन है। बाप रे, ऐसा लाइन अप है। अभी तक कोई नहीं आया हमारे ग्रुप का। और चलो गाइस देखो लाइन अप दिखा देगा। निंजा 1000, दुकाटी पैनिकल V4 10R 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 800, हमारा 10R हल्क, यहाँ पे X6R 900 और S1000RR सपना है, सपना CVS 650 6R 900 और वहाँ पे एक 10R है। तो चलो गाइस ये ऐसा कुछ लाइन अप है आज का। वहाँ पे S1000 10R और आनंद भैया भी आए हैं यहाँ पे। चलो गाइस दिखाता हूँ इसके बाद अंदर पे भाई लोग आ गया। यहाँ पे अंदर आनंददा से मीट हो गया था, वहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे लाइनअप है, देख लो गाइस ऐसा कुछ लाइनअप है। सुपर बाइक बहुत दिन बाद संडे राइड पे आया, खुद का सपना था पूरा हो गया, हो रहा वहाँ पे खड़ा हुआ है। तो गाइस मैं एक दिन सपना देखा था कि इस लाइन पे मैं भी बाइक रखूँगा और हो गया। तो चलो गाइस दिखाते इसके बाद क्या क्या सीन है। ऐसा लाइन अप है, दिखा दिया था आप लोग को। और यहाँ पे लाइन अप, यहाँ पे एक बूजा है, ये माइटी बूजा, दो बूजा सॉरी, एक S1000RR और एक ZX10R आनंद भैया का बाइक। चलो गाइस ऐसा कुछ सीन है यहाँ पे। तो चलो खाना पीना करते हैं, बहुत भूख लगा है जोर से। और ये आज़ादीन बहुत दिन बाद आया मैं। तो चलो गाइस मिलते हैं। गाइस मेरा गाड़ी पे कार्बन फाइबर क्या है, तो इस गाड़ी पे देखो पूरा पूरा फेयरिंग ही कार्बन फाइबर का है। तो देख लो गाइस, मेरा तो ये सिर्फ कार्बन फाइबर है और चेन कवर और उस तरफ है, इसका है पूरा मुंह ही कार्बन फाइबर का है। यही बोल रहा हूँ ना। और यहाँ पे एक बिग विंग है और एक बिग विंग। तो चलो गाइस बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी, बहुत गर्मी। गरम गरम बाइक चलाने के बाद ऐसा गरम वेदर हो तो पूरा कान फाट जाता है। तो चलो गाइस खाना पीना ऑर्डर देते हैं, खाना खाते हैं, बहुत जोर से भूख लगा है, गर्मी भी लग रहा है। अंदर जाके बात करते हैं। यहाँ पे टेबल खींच के ले आए हम लोग, खींच के ले आया टेबल पकड़ के लाया, टेबल पकड़ के आया। खाना खाते हैं, खाना ऑर्डर देते हैं गाइस और खाली देखना। ये लोग छपरी बना कर रहे हैं, छपरी बना पूरा छपरी है, पूरा छपरी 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 देख लो गाइस, छपरी बना कर रहे हैं। क्या बोलना चाहते हो तुम? कुछ बोलना चाहते हो? तो गाइस यहाँ पर खाना आ गया हम लोग का। यहाँ पे तंदूरी रोटी, हाँ तुम्हारा नहीं आया, प्लेट खाली भाई लोग का। अभी चिकन भरता एंड रोटी। चिकन भरता का जो मजा है आज़ादीन ढाबा का, हाँ कहीं का नहीं है, कहीं का नहीं है। खाना आ गया, चलो गाइस दिखा दो इसके बाद। खाना पीना तो हो गया। यहाँ पे अभी थोड़ा गंदा काम चल रहा है। कौन सा गंदा काम कर रहे हो ना? क्या ये दुकान में गंदा काम चल रहा है? नहीं गाइस, हाँ गाइस, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, ये तुम्हारा यूट्यूबर ही पी रहा है। हाँ, तुमने ले लिया नहीं। तो गाइस चलो दिखाते हैं क्या कुछ सीन है इसके बाद। बहुत मज़ा आ रहा है भाई, बहुत मज़ा। फर्स्ट राइड दोनों का सुपर बाइक के साथ। मेरा हो चुका है फर्स्ट राइड, अभी एक साथ दोनों का फर्स्ट राइड है मेरा। तो वो फर्स्ट राइड वही सो गया था घर में लेट कर दिया। 7 बजे निकले, 7 साढ़े 7 बजे, 2 बजे एडिट करके सोया था। तो हम भी 2 ढाई बजे सोए।
रील्स कॉल करते ठीक है गाइस, इसके बाद दिखाता हूँ क्या कुछ गाइस आप लोग चलो बूजा ले लिया जाए, बूजा ले लिया जाए। हाँ? क्या आप बोल लोग रहे हो? वोट करो, बूजा ले लिया जाए, फिर बूजा ले लेंगे। आस्ते आस्ते जाते हैं, फिर जोर जोर से जाएंगे। तो आज का संडे राइड तो बहुत मस्त था। अभी घर जाएंगे, चलो घर जाके दिखाते हैं कैसा कुछ सीन है। तो गाइस मजा आ गया, मजा आ गया, अलग ही चीज़ है भाई। तो कैसा लग रहा है आज ये ब्लॉग मेरे को बताना। और चलो श्रेयांजन भी मेरे को फ्लाइट दे रहा है, उसको भी दे देते हैं थोड़ा। तो 250 260 तक मैं जा रहा हूँ। अलग ही चीज़ है भाई, अलग ही चीज़ है। मज़ा आ गया इसका राइड में भाई, मज़ा आ गया, अलग ही मज़ा है इसमें भाई, अलग ही मज़ा है इसमें। बोल रहा हूँ ना, एड्रिनल रश। और इस एज में एक सुपर बाइक ओन करना बहुत अलग चीज़ है। बाकी और पैशन एक तरफ और बाइकिंग पैशन एक तरफ, मैं बोल रहा हूँ गाइस। तो भाई चलो गाइस, गाइस चलो हम तो अंकुराटी आ गए। गाइस आशा करते हैं ये ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो चलो गाइस दूसरे ब्लॉग में मिलते हैं, और इससे अच्छा ब्लॉग में लाऊंगा। तो मेरा फर्स्ट ब्लॉग था ZX10R में, मेरा हल्कू में। तो कैसा लगा आप लोग को बताओ। तो चलो गाइस, सी यू योर AMX राइडर। हर हर महादेव।